तो दोस्तों जो सोने का नियम है मिडल बर्थ पे, वो क्या कहता है रेलवे के अनुसार, रात्रि आप 10 बजे से सुबह 6 बजे तक आप उन सीट पर सो सकते हो, यानी कि मिडल बर्थ पे आप सो सकते हो। उसके बाद में जो नीचे वाला पैसेंजर है लोअर बर्थ पे, 6 बजे के बाद अगर वो चाहता है कि मैं बैठकर यात्रा करना चाहता हूँ, तो वो आपको बोल सकता है कि आप अपनी सीट को है ना फोल्ड कर दीजिए और मुझे बैठ के यात्रा करनी है, और आप भी बैठकर यात्रा कर सकते हो। तो ऐसे में जो रेलवे कहता है कि आप मिडल बर्थ पर सिर्फ कितने बजे तक सो सकते हो, रात्रि 10 बजे से सुबह 6 बजे तक ही सो सकते हो। बाकी जनरली होता ये है कि पैसेंजर जैसे आपस में